हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, अगर आपके भी मोबाइल में यूट्यूब से साउंड नहीं आ रहा है, मतलब अगर आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं तो सिर्फ वीडियो चलता है और उसका आवाज़ आपको सुनाई नहीं देता है, मतलब आपके यूट्यूब से साउंड ही नहीं आ रहा है आपके फ़ोन से, तो अगर आपके साथ भी ये प्रॉब्लम है तो आप बिल्कुल घबराइए नहीं। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप इस प्रॉब्लम को कैसे ख़त्म कर सकते हैं बिल्कुल जड़ से। तो आपको करना क्या है, वीडियो देखने से पहले आप प्लीज़ चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको ऐसा ही नॉलेज से रिलेटेड और यूजफुल यूट्यूब से रिलेटेड टिप्स और ट्रिक इस चैनल पे मिलते रहता है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू कर देते हैं। सबसे पहला सेटिंग देखिएगा, मैं आपको दो सेटिंग बताने वाला हूँ, दूसरा सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पहला सेटिंग सभी फ़ोन में इनेबल हो सकता है, लेकिन दूसरा सेटिंग अगर नहीं कीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम हमेशा के लिए रह जाएगा। तो सबसे पहला सेटिंग आपको अपने मोबाइल का सेटिंग ओपन कर लेना है। उसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आइएगा, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखाई दे देगा, साउंड एंड वाइब्रेशन। आप इस पर क्लिक कर दीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए ये तीन गो चीज़ यहाँ पर रहेगा आपके सामने: कॉल्स, रिमाइंडर, नोटिफिकेशन, अलार्म, वॉल्यूम, म्यूजिक, गेम्स, मीडिया। अगर ये सब चीज़ आपके फ़ोन में अगर बंद है तो आप सिंपली इसको ऐसे करके यहाँ से आप इसको बढ़ा दीजिए। आप जितना पे रखना चाहते हो इसको रखिए यहाँ पे। और अगर ये बने तो आप सिंपली इसको ऑन कर दीजिएगा, इससे भी आपके फ़ोन में यूट्यूब से साउंड नहीं आता। तो ये सेटिंग यहाँ पे आप कर लीजिएगा। उसके बाद आप बैक चलाइएगा और ऊपर देख लीजिएगा आपका मोबाइल साइलेंट वाइलेंट है तो उसको भी ऑन करके देखिएगा, बहुत बार ऐसे में भी प्रॉब्लम हो जाता है। और चलिए बताते हैं आप दूसरा सेटिंग। तो उसके लिए आपको करना, ये बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। इस सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन में साउंड 100% आएगा। आपको अपने मोबाइल का क्रोम ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे आपको यूट्यूब को लॉगिन करना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आप सर्च youtube.com youtube.com सर्च है। अब सिंपली मेरे में सर्च ही था इसलिए मैंने वेबसाइट में विजिट कर लिया हूँ। आपको सिंपली youtube.com सर्च करके यहाँ पे देख लीजिए यूट्यूब ओपन हो जाएगा आपके फ़ोन में। उसके बाद आपको करना क्या, आपको देखिए साइड में एक दिखाई देगा रेड कलर का तीर का निशान, आपको सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप सबसे नीचे में सेटिंग का ऑप्शन होगा, आप सेटिंग पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद आप थोड़ा स्क्रॉल करके नीचे आइएगा तो आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा यहाँ पे, जो कि होगा साइट सेटिंग करके। आप सिंपली इस पर क्लिक कीजिएगा। इस पर क्लिक करने के बाद आप थोड़ा स्क्रॉल कीजिएगा तो नीचे में आपको एक ऑप्शन दिखाई दे देगा यहाँ पे साउंड। आप इस पर क्लिक करिएगा और आपके फ़ोन में ये बंद होगा। मतलब देखिए साउंड म्यूट, साइट, डेट, प्ले और साउंड, ये फ़ोन में आपके बंद है। इसके कारण ही आपके यूट्यूब में साउंड नहीं आ रहा है। आपको करना क्या, आपको सिंपली सेटिंग को यहाँ से ऑन कर देना है। उसके बाद आप यूट्यूब पे कोई भी वीडियो चलाइए, आपके मोबाइल में 100% मैं गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि साउंड आएगा। तो चलेगा, यही दो सेटिंग बताना है, आप कर लीजिए, आपका प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप में हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए।